वो जिसका नाम सुनते थे तो दुश्मन कांप जाते थे। वो जब मैदान में आता तो डर से भाग जाते थे। खुदा का नेक बंदा था, नबी को मानने वाला, नहीं था उस घड़ी उससे कोई भी जंग में आला। हर एक दुश्मन को वो टुकड़ों में पल में बांट देता था। वो एक तलवार से दस्तों के दस्ते काट देता था। शुजाअत देख के दुश्मन पसीना छोड़ देते थे। दहाड़ उस शेर की सुनते तो जीना छोड़ देते थे। न थी हिम्मत किसी